तो हेलो दोस्तों, विधु की इस वीडियो में आपका स्वागत है। बेसिकली आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं इसकी। ये बेसिकली आसूस का ये लैपटॉप VivoBook 15। तो चलिए देखते हैं क्या है बॉक्स कंटेंट्स, क्या क्या आपको बॉक्स में मिलता है। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर देखा जाए इसे डिब्बे की तरफ, बॉक्स की तरफ, तो बॉक्स जो है काफ़ी ज़्यादा सिंपल है लेकिन काफ़ी ज़्यादा हैंडी है बॉक्स। मतलब आपको ले जाने में इधर उधर जो है कोई भी दिक्कत नहीं होगी। शुरुआत में जो है अगर आप लैपटॉप उसमें रख के ले जाना चाहते हैं तो कोई भी दिक्कत नहीं होगी। आप इस यहाँ से पकड़ के आसानी इसको कहीं पे भी ले जा सकते हैं। तो अब देखते हैं बेसिकली बॉक्स में है क्या, आपको किस तरीके से बॉक्स में पैकेजिंग मिलती है, क्या कंटेंट्स मिलते हैं। दोस्तों हुआ क्या था कि मैंने बॉक्स पहले ही खोल लिया था, क्योंकि ऐसा होता है कि जब आप कोई भी चीज़ ऑनलाइन मंगाते हैं तो एक बार वेरिफिकेशन करना जरूरी होता है कि बॉक्स में जो है कंटेंट सही है या नहीं। तो चलिए देखते हैं। तो जो बॉक्स में पैकेजिंग मिलती है वो आपको कुछ इस तरीके से मिलती है। सबसे टॉप में आपको मिलेगा लैपटॉप, जिसके लिए आपने पैसे खर्च करे हैं बेसिकली। इसको रखते हैं पहले साइड में। दोस्तों अब बात करते हैं यूज़र मैनुअल से। बेसिकली यूज़र मैनुअल है, कुछ पेपर वर्क वगैरह। अब बेसिकली ये क्या है, ये जो है अगर आपको मतलब स्टोरेज वगैरह बढ़ाना है अपने लैपटॉप में, HDD या SSD लगानी है, तो उसके लिए जो है किट दी हुई है। देख सकते हैं आप, ये जो है किट है इस तरीके की। इसको भी साइड में रखो। इस साइड में देखें क्या मिलता है आपको। इस साइड में बेसिकली कुछ भी नहीं है। यहाँ पे देखें तो यहाँ पे भी कुछ नहीं मिलता, लेकिन बेसिकली जो महंगे लैपटॉप आते हैं तो उसके वहाँ पे आपको कवर मिलता है, एक पाउच मिलता है इसके पीछे। यहाँ पे नहीं मिलता आपको पाउच। और यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे जो है आपको मिलता है पावर। बेसिकली पावर कॉर्ड मिलती है यहाँ पे आपको, मेन पावर कॉर्ड जो होती है AC सप्लाई वाली। इसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है दोस्तों। देखा जाए तो क्वालिटी जो है यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया, जो काफ़ी ज़्यादा थिक है और लंबे टाइम तक भी इस्तेमाल करने पर आपको कोई भी शिकायत नहीं देगी। इसको भी साइड में रखते हैं अभी। ये है बेसिकली पावर ब्रिक, मेन पावर ब्रिक जो है, मतलब ये पावर ब्रिक एक 45 वॉट की 19 वोल्ट्स एट 2.375 एम्पियर्स। देख सकते हैं आप, 19 वोल्ट्स एट 2.37 एम्पियर्स। बेसिकली 45 वॉट की ब्रिक है, पावर ब्रिक, जो कि आपके लैपटॉप को अच्छी खासी स्पीड से चार्ज कर देगी। तो रखते हैं सब साइड में और देखते हैं अब लैपटॉप की तरफ। दोस्तों लैपटॉप जो है आपको कुछ इस तरीके की पैकेजिंग में मिलेगा, ऊपर रखा हुआ टॉप पर। और निकालते हैं लैपटॉप को। दोस्तों जो लैपटॉप है ना, जो कलर है काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा मुझे। बेसिकली ये सिल्वर कलर है और जो कलर है वो आपको चारों साइडों में मिलेगा। मतलब हर साइड में जो है आपको कलर यही वाला मिलेगा। ऐसा नहीं कि कलर सिर्फ टॉप पे या सिर्फ साइड में इस्तेमाल किया है, हर साइड में यही कलर का इस्तेमाल है। देख सकते हैं आप, ये नीचे सिल्वर है, साइड में भी सिल्वर, ऊपर भी सिल्वर, हर जगह सिल्वर कलर का इस्तेमाल है। अब खोलते हैं इसको बेसिकली। दोस्तों ये जो डिस्प्ले मिलती है आपको, ये फुल HD+ डिस्प्ले है बेसिकली। आप देख सकते हैं डिस्प्ले की क्वालिटी वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। इसको हटाते हैं और यहाँ पे आपको मिलता है फिंगरप्रिंट रीडर। बेसिकली यहाँ पे आप देख सकते हैं जो स्क्वायर कट मिल रहा है आपको, ये फिंगरप्रिंट रीडर के लिए देख सकते हैं। दोस्तों कलर जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है, मतलब काफ़ी शाइनी है कलर। तो चलिए ऑन करते हैं इसको यहाँ से, देखते हैं कितने देर में ऑन हो जाता है। वाव, व्हाट द स्पीड। दोस्तों मेरे पास जो वेरिएंट है ये बेसिकली Ryzen 5 3500U में प्रोसेसर है और 4GB जो है इसमें रैम लग रही है और 2GB का इसमें ग्राफिक कार्ड है। देख सकते हैं ग्राफिक कार्ड भी AMD का ही है, प्रोसेसर भी AMD का ही है। अगर स्पीड चेक करें हम फिंगरप्रिंट सेंसर की, तो आप देख सकते हैं स्पीड जो है काफ़ी ज़्यादा तेज़ है। मतलब लगभग ये मोबाइल की जैसी ही स्पीड है अगर आप देखी जाए।
तो इम्प्रेसिव, सबसे पहली नज़र में आपको जो दिखेगा वो दिखेगा आपका इम्प्रेसिव स्क्रीन टू बॉडी रेशियो। बेसिकली इसका जो बेजल्स वगैरह है चारों तरफ स्क्रीन काफ़ी ज़्यादा कम है, और जो है जिस जब आप वीडियोस वगैरह देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी दिखेंगी आपको इस लैपटॉप पे। दोस्तों अगर आपको इस लैपटॉप को लेने का मन है तो आप जाकर मेरे डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं, वहाँ पे मैंने बाइंग लिंक दे रखा है। अगर आप इसको जाके जो है अगर अमेज़ोन से खरीदेंगे तो थोड़ा सस्ता मिलेगा आपको 2-2.5 रुपये, अगर आप फ्लिपकार्ट से देखेंगे थोड़ा आपको महंगा मिलेगा। अब हुआ क्या दोस्तों, अमेज़ोन पे भी इसकी जो है कीमत लगभग 1 से 1.5 रुपये बदलती रहती है पूरे दिन में, तो आपके ऊपर है। आप अगर आपको हो सकता है आपको 500 रुपये सस्ता भी मिल जाए, हो सकता है आपको 500 या 1000 रुपये महंगा भी मिल जाए, तो इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। मुझे पड़ा है बेसिकली 36,800। दोस्तों ये तो हुई इसकी अनबॉक्सिंग की बात। अगर बात करें इसमें पोर्ट्स कौन कौन से मिल रहे हैं आपको, अगर पोर्ट्स की बात की जाए तो सबसे राइट हैंड साइड पे आपको मिलता है एक चार्जिंग पॉइंट DC इन, उसके बाद में USB टाइप A पोर्ट फुल साइज जो कि फास्ट पोर्ट है 3.0। उसके बाद में मिलता है आपको HDMI पोर्ट जिससे आप मतलब एक्सटर्नल डिस्प्ले वगैरह कनेक्ट कर सकते हैं इसमें, और उसके बाद मिलता है आपको USB टाइप C 3.0, ये भी फास्ट पोर्ट है। उसके बाद में 3.5 का ऑडियो जैक, और उसके बाद में मिलता है आपको माइक्रो SD स्लॉट, बेसिकली इसमें कार्ड वगैरह लगा सकते हैं माइक्रो SD कार्ड। और दूसरी साइड की बात करें दोस्तों, दूसरी साइड में आपको मिलते हैं 2 पोर्ट जो बेसिकली स्लो पोर्ट्स हैं। इनमें बेसिकली अपना माउस या फिर कीबोर्ड कनेक्ट कर सकते हैं। अगर यहाँ पे वेंट्स की बात की जाए तो ये जो वेंट्स हैं ये बेसिकली कूलिंग वेंट्स है, यहाँ से इसकी कूलिंग होती है। तो दोस्तों फुल रिव्यू की बात करें तो फुल रिव्यू आपके लिए जल्दी आएगा इस लैपटॉप का। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में, और चैनल को सब्सक्राइब भी करें अगर चैनल पर नए हैं। जब तक के लिए गुड बाय।